नमस्कार दर्शक बंधु बर्तन पे जदि कहवा पाणीपाग को लेकिन गोटे कहवा जदि सबुठारु गुरुत्वपूर्ण अपडेट आसी आजिका दिन में तो सही अपडेट रोचे आपण मानक पई बेस गुरुत्वपूर्ण कारण विभिन्न जिले जदि देखा भुवनेश्वर ठारू आरंभ करिकी नयागढ़ कटक तापरे आउरी किछि पुरी फुरी सबू रहिले तो जदि आम देखा विभिन्न दुकान उड़े दूची एवं किछि जगह बाइक उड़ेला किछि जगह चाल छपर जो थिला सेटा मध्य उड़ेलाणी तो एबे जो बड़ खबर सामना को आसी एबे रही रही आसुची मौसुमी ओडिशा छुईबा को आहुरी 4 रु 5 दिन समय लगी जब किंतु ता पूर्व जो बड़ अपडेट आसी आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ आपण मानकु आश्चर्यचकित करदब जो माने भी जो अंचल भी थांतु तो आपण मानकर जो पाणीपाग अपडेट रही जदि आपण माने आज जदि पाणीपाग अपडेट न जानुछंती ताले आपण माने ही हैरान रे पड़िबो कारण रही रही की छप्पी की आसुची ओडिशार जो मौसुमी बा ओडिशा मुहा जो मौसुमी रही 4 रु मात्र 5 दिन समय लागिबो बोली कुहा जाउची किंतु से जो 4 रु 5 दिन समय जो लागिबो से 5 दिन समय रे एमिति एक प्रभाव देखैब आपण माने आश्चर्यचकित हो जिबे तो एबे जो बड़ खबर सामना को आसी आगामी 2-3 दिन रे मौसुमी ओडिशा छुईबा नेकी पाणीपाग विभाग आकलन करिछि आपण माने जानिथिबे गत काली पुरी रे जो भली भाबरे बा भुवनेश्वर रे दुकान फुकान ठू उड़े कि नेकी बाइक मध्ये उड़े देला आपण माने वीडियो मध्ये गणमाध्यम रु देखिथिबे किंबा सोशल मीडिया रे मध्ये देखिथिबे तो एबे जो कुहा जाउछि कि आगामी 2-3 दिन भितरे मौसुमी आसीबार संभावना रहुछि पुणी ओडिशा छुईबा को नेकी मध्ये माने ये होछि आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र घोषणा करिछि किंतु जहा माने जो घोषणा होइतिला हेले एबे बर्तन पई अपेक्षा रे सामान्य लंबी पारे कारण जो शीघ्र कुआ जाउतिला आसीओ बोली किंतु छप्पी आसुचे एका सबु किछि उड़े कि नै जो बोली जहा सूचना रहउची तापरे देखंतु पाणीपाग विभागर ताजा पूर्वानुमान कहूची माने एबेर पूर्वानुमान कहूची पाणीपागर कोन कहूची ना मौसुमी ओडिशा छुईबा को आउरी 4 रु 5 दिन समय लागिबो हां दर्शक बंधु आपण माने जानि जहाल भी मौसुमी आसुची माने टिके समय लागिबो किंतु जो 4 रु 5 दिन लागिबो ता भितरे आपण मानकु सतर्क रहिबा को पड़िबो जो माने चाष जमी रखिछंती बा चाष बास करूछंती किंबा ऑफिस कार्य रे जाउछंती किंबा अनेक दूर बाट को मध्य जाउछंती आपण माने सतर्क रहिबा दरकार जदि सतर्क न रहिबे ताले आपण माने ही हैरान हेबे मु आज ठु कहि दोउची तो अर्थात जो 4 रु 5 दिन जो समय लगिबो सेही तारीख मध्य कहि दोउची देखंतु 13 एवं 14 तारीख तो माने जानी रखंतु एटा होची रज समय आसीपारे मौसुमी जहाँ सूचना मिली ये हूँ गोटे कहवा जदि सबुठारु बड़ अपडेट आम कहीपर पाणीपाग विशेषज्ञ द्वारा 14 आउ 13 तारीख माने 13-14 है समस्ते जानी रखु यही 13 तारीख 14 तारीख दिन पूरा घोषाड़ी नब घोषाड़ी आनब समस्ते जानी रखु तो पाणीपाग विभाग कहूँ मौसुमी आग को बढ़ावाई पाग अनुकूल अच्छी तो बर्तमान पर जहाँ सूचना रही पाणीपाग विभाग जो सूचना दूची 4 रु 5 दिन भितर महाराष्ट्र तेलंगाना आंध्र प्रदेश जो ओडिशावासी माने किछि लोक जो अच्छी महाराष्ट्र तो सही सतर्क रहिबा निहाती दरकार एवं तेलंगाना रे जो माने अच्छी से माने मध्य सतर्क रहिबा दरकार एवं ता सहित जो माने आंध्र प्रदेश रे अच्छी तो सही मध्य सतर्क रहिबा दरकार कारण जो अंचल गुड़िक मु कहली किछि अंश सह तमिलनाडु मध्य बाकी अंश रहुछि एवं छत्तीसगढ़ रे किछि ओडिशा लोक माने अच्छी से माने मध्य सतर्क रहिबा दरकार बिहार झारखंड एवं ओडिशार केतक अंचल को मौसुमी प्रवेश करियो बोली जहाँ सूचना रही ये हूँ सबुठारु गोटे कहवा गुरुत्वपूर्ण अपडेट एवं 11 तारीख समस्ते आउ थे जानी रखु 11 तारीख पर्यंत राज्यर उपकूल ओडिशा रे गरम सहित गुलुगुली प्रकोप रही पारे जहाँ आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र तरफ आपण मानकु सूचना दि जाइछि ता सहित प्रतिदिन
काल बैशाखी समस्ते जानी रखु प्रतिदिन राज्य में काल बैशाखी संभावना थिबा बेले 11 रु वर्षा बढ़ी पारे। तो आज हूँ 10 तारिख दर्शक बंधु, तो काली जो 11 तारिख समस्ते जानी रखु 11 तारिख रु वर्षा बढ़ी पारे बोली जहाँ सूचना रहुची। जो मानकर किछि भी काम अच्छी एबेठारु सब किछि सारी दियंतु एवं जो माने चिलिका किंबा समुद्र को जाउछंती तो से माने ध्यान देकी भल भाव में जानी रखु 11 रु वर्षा बढ़ी पारे। तो आपण माने से अनुसार काम धंदा निजर चाहिए सारी दियंतु एपर्यंत। तापरे दर्शक बंधु कहुई कि 11 एवं 12 रे राज्यर अनेक स्थान में घड़घड़ी सहित संभावना अच्छी 11-12 रे एवं आसंता 3 दिन पर राज्य में दिन तापमात्रा 2 रु 3 डिग्री रहियो बोली जहाँ घोषणा करा जायछि। होछि दर्शक बंधु सबुठारु गुरुत्वपूर्ण अपडेट एवं ता सहित कहुई शिक्षा एवं अनुसंधान बा सोया विश्वविद्यालय पाणीपाग और जलवायु जो केन्द्र रही निर्देशक जी अच्छा डॉक्टर शरद चंद्र साहू कहवा अनुसार एवं ताती विशेष बढ़नी कारण 12 रु पाग प्रायतः बदली पारे। काल बैशाखी वर्षा बढ़ी पारे 14 रु 16 तारिख 17 तारिख भितर मौसुमी ओडिशा छुई पारे बोली कहुई। ये जदि कहवा दर्शक बंधु गोटे सबुठारु बड़ अपडेट होची पाणीपागर जो आकलन करा जायछि। जो माने चाषबास काम करुछंती एबे ही सतर्क रही जातु एवं जो माने कॉलेज स्कूल पुल जहाँ भी जाउछंती एबेठू ही सतर्क रही जातु। जो पवन जो भली भाव में होची तो घर ठू आरंभ करी बाइक तापर उठा दुकानी एवं किछि दुकान मध्य भांगी जाइछि पवन रे माने एते स्पीड रे पवन होची आपण माने इमेजिन भी करि परिबेनी। तो आपण मानकू एबेठारु कहि दउची दया करिकी जदी जोर जार जदि पवन है आपण मैंने दया करके बाहर को बाहरतु नहीं। ये हूँ पाणीपाग विभागर जो जहाँ भी अपडेट थिला आपण मानकू दउचे एवं मु किछिटा मध्य कहूचे आपण माने मो कथा को ध्यान देकी समस्ते शुणु कारण आपण मानकू कहि दउची जो भली भाव में पाणीपागर अपडेट मु जेती भी जानिली किंतु आपण मानकू कहवा अनुसार आपण माने निहाती भाव में पाणीपागर जहाँ भी अपडेट दि जाइए आपण मैंने ताकू अनुपालन करने दरकार। जदि न करुँचे तो आपण मैंने ही हैरान पड़े से अनुसार कहूँ पाणीपाग को देखिकी है कारण केतबले कौन मूड चेंज हो पाणीपागर केतबले पवन साଙ୍ଗे साଙ୍ଗे आसो केतबले महुली आसो तो आपण मैंने ही जानीपर है से कहूँ जो मैंने भी पाणीपाग को देखिकी माने तार दिग परिवर्तन केतबले कौन होची आपण माने से अनुसार टिके सतर्कता सहित रहिबे। तो ये थिला संपूर्ण अपडेट। आशा करूची आपण मानकू आजिर ए वीडियोटी भल लागिथिबो। रहुची जय जगन्नाथ।